السلام علیکم وعلیکم السلام جی حاجی یاسین صاحب بول رہے ہیں بوٹاٹ سے ہاں جی میں شاداب بول رہا ہوں مدھیہ پردیش سے مدھیہ پردیش سے کون شاداب بول رہا ہوں حضرت اصل میں واٹس ایپ کے اوپر آپ کا نمبر آیا تھا اور بوٹاٹ کی کوئی قصہ آیا تھا مسجد کے اوپر کچھ پرچہ ورچہ لگایا آپ نے اس میں جماعتیں نہیں آئیں گی نظام الدین والی تو حضرت میں یہ بول رہا ہوں کہ اپنے شورا والوں کے ذمہ دار کون ہے ابراہیم دیولا صاحب ہے تو میں بول رہا ہوں کہ ابراہیم دیولا صاحب نے آپ کو ایسا بولا کہ مسجدوں میں ان کو آنے مت دو میں پوچھ رہا ہوں کہ ابراہیم دیولا صاحب نے آپ کو بولا کیا کہ مسجدوں میں آنے مت دو ان کو نظام الدین والوں کو تو اس کو جو سورا شریف کو عمارت والوں سے جو نکالتے ہیں وہ سر صاحب بولتے میں کیا بول رہا ہوں کہ ابراہیم دیولا صاحب نے ان سے بات ہوئی تھی ابراہیم دیولا صاحب تو ابراہیم دیولا صاحب یہ بول رہے ہیں کہ بھائی اپنی مسجد میں آئے تو ان کو ٹھہراؤ اور ان کا اکرام زیادہ کرو کسی کو اپنے قریب کرنا ہے تو اس کا اکرام کرنا ہے کہ اس کو مسجد سے نکال دینا ہے ساتھ صاحب سے مجھے کیا لینا دینا ساتھ صاحب بولتے ہیں مجھے تو اپنے ابراہیم دیولا صاحب جو بول رہے ہیں اس کی بات کرنا ہے اپنے امیر صاحب جو بولیں گے وہ بات کریں گے کہ ساتھ صاحب کیا بول رہے ہیں ساتھ صاحب سے ہمیں کیا لینا دینا آپ کا موقف کدھر ہے پہلے میں بتا بھائی ہمارا موقف تو یہ کہ ابراہیم دیولا صاحب ہمارے ذمہ دار ہیں وہ جو بولیں گے وہ صحیح بولیں گے اب میں ابراہیم دیولا صاحب سے فون پہ بات کروں کہ حضرت آپ تو ہمیں یہ بول رہے ہو کہ اپنی مسجدوں میں ٹھہراؤ اور ان کا اکرام کرو اور آپ کے جو ہے وہ فوٹو آپ کھینچوا کے سب طرف چلا دیتے اب سب طرف بات یہ چل رہی کہ دیکھو بھائی ابراہیم دیولا صاحب کچھ اور بولتے اور یہ کچھ اور کرتے مطلب یہ ابراہیم دیولا صاحب کی بھی نہیں مانتے یہ اپنی من مرضی کرتے ہر جگہ نام کس کا خراب ہوتا ہے صاحب صاحب کا نام خراب ہوتا ہے کہ آپ کا نام خراب ہو رہا ہے میری بات سنو آدھے گھنٹے کے میں ڈرائیونگ کرا ہوں آدھے گھنٹے کے بعد یہ رات کو میں نے مولوی شاہد صاحب سے بھی یہی بات کری کہ بھائی ہمارے ذمہ دار ابراہیم دیولا صاحب ہے وہ بولیں گے وہ کریں گے ہم یا ساتھ صاحب ان کو ماننے والوں کو جو بولیں گے وہ کریں گے تو ان کو دیکھ کے ہم ان کے جیسا کریں گے ہمیں کام کون سی ترتیب کے اوپر کرنا ہے بھائی بوٹاٹ کی نوعیت آپ کو ابراہیم دیولا صاحب کو بتانا چاہیے اور ان سے مشورہ کرنا چاہیے کہ حضرت ہمارے یہاں کی نوعیت الگ ہے نوعیت سے پہلے واقف ہو جاؤ نہیں تو بوٹاٹ میں تو مدھیہ پردیش میں بیٹھا ہوں تو میں بوٹاٹ کی نوعیت سے کیسے واقف ہو جاؤں گا تم پہلے یہ پوچھو کہ یہ کیوں ہوا کیسے ہوا یہ پوچھو پہلے بھائی کچھ بھی ہوا مجھے تو یہ معلوم پڑا کہ آپ نے مسجد سے جماعت کو باہر بیٹھا دیا اور بعد میں مسجد کے اوپر پرچہ چپکا دیا اب سارے واٹس ایپ کے اوپر کوئی نوعیت نہیں لکھی ہوئی ہے واٹس ایپ کے اوپر تو یہ چل رہا ہے کہ بھائی مسجد کے اوپر یہ پرچہ چپکا ہوا ہے جماعت مسجد کے باہر بیٹھی ہوئی اور یہ ابراہیم دیولا صاحب کی ریکارڈنگ سنی ابراہیم دیولا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا اکرام کرو تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو مسجد کے باہر نکالو تو وہ بات یہ چل رہی ہے کہ بھائی دیکھو یہ شورا والے ابراہیم دیولا صاحب کی نہیں مانتے بس اپنے نفس کی مانتے ہیں یہ اپنی من مرضی کرتے ہر جگہ یہ ابراہیم دیولا صاحب کو بھی سائڈ میں بٹھا دیا انہوں نے کون من مرضی کر رہے ہیں سب سب کو معلوم ہے تو ایسا کرو آدھے گھنٹے کے بعد فون کرو میں ٹرین کر رہا ہوں ہلو ہلو کون ابھی فون کیا تھا ابھی یاسین یاری بھائی بول رہے ہیں یاسین بھائی بولتا ہوں جی یاسین بھائی شاداب بول رہا ہوں مدھیہ پردیش سے شاداب جی اچھا بولو بولو کیا کہتے آپ سے میں نے وہی تو بولا کہ کیا ابراہیم دیولا صاحب ہمارے کچھ اور مشورہ دیتے ہیں آپ اس کے خلاف عمل کرتے ہو اور پھر کہتے ہو کہ نوعیت الگ ہے وہ جو مشورہ دیتے ہو پورے ہندوستان کے حساب سے دیتے ہیں سارے عالم کے ذمہ دار ہے وہ اور آپ کہہ رہے ہو ہمارے یہاں کی چھوٹے سے قصبے کی نوعیت الگ ہے نوعیت میں ایسا ہوا ہے جو جماعت بتائی نہیں ہماری سورت سے دو ساتھی مسکرات کی دس دن کی جماعت تھی سورت سے دو ساتھی تھے سڑک سے ایک ساتھی تھے مہنگوئی سے ایک ساتھی تھا بھاؤ نگر سے ایک ساتھی تھا اور ایک ساتھی ہے نا بغیر مسکرات کے تھا سمجھ میں آئی بات مسکرات کی جماعت میں مسکرات اس کے ساتھ نہیں تھی ایسے ہی وہ ساتھی ساتھ میں تھا اب وہ ہمارے وہاں جو یہ جو فساد شروع ہوا نا یہ آپس کا اختلاف تب ہم نے سب نے پورے گاؤں والوں نے مل کر ایک بات طے کی تھی کہ جو بھی جماعت آوے کام کرنے کے لیے آوے بھاؤ نگر کے ضلع کے مشورے سے پرچہ لے کر آئے گی تو اس کا رخ بنے گا بھائی اب آپ خود یہ سمجھ رہے ہو کہ اگر آدمی نظام الدین سے جڑا ہوا ہے تو بھاؤ نگر ضلع کے مشورے کا پرچہ لائے گا ہی کہ وہ تو نظام الدین کا پرچہ لائے گا اب آپ کے بھٹ ٹوٹ کی
कारगुजारी है कि भाई वहाँ पे जो निजामुद्दीन वाले हैं वो अलग कमरे में बैठ के मशवरा करते हैं। हाँ पर तब वो उनके मशवरे का पर्चा लाएंगे तो आप ये बोलोगे भाई ये तो कोई कमरे अमरे का मशवरा है तो उनका इस्तेमाल कैसे करेंगे? जमात रुकेगी तो जमात नहीं रुकेगी तो जमात नहीं रुकेगी तो इब्राहिम देवला साहब ने इन लोगों के बारे में तो बोला कि इनको ठहराओ इनका इकराम करो। देवला ने बहुत सारे कहा है, शाह साहब भी बहुत सारा कहते है, शाह साहब ने भी अभी ये कहा था कि तुम तुम्हारे जिम्मेदारों के ताबे होकर काम करो। जो दिल्ली गए थे ना बोटाद वाले एक और साइड में बिठा कर यू कहा था कि तुम्हारे जो जिम्मेदार कहते हैं ना इसके साथ मिलकर काम करो तो ये क्यों अलग अलग मशवरा करते हैं? भाई वो अलग मशवरा कर रहा हूँ, मशवरा कर रहा हूँ, वो बात आपको पसंद है और हम अलग करे तो नहीं पसंद है। मैंने ऐसा बोला क्या आपको कि वो अलग कर रहे तो मुझे पसंद है? तो तुम्हारा कहने का क्या मतलब है? मेरा कहने का ये मतलब है कि भाई इब्राहिम देवला साहब कुछ कह रहे थे उससे अलग हटके मशवरा करेंगे। इब्राहिम साहब देवला तो ये कहते हैं कि जमात आवे उसको समझाओ, उसका जैन बनाओ, इकराम करो। हाँ तो फिर हमने ना जैन बनाया ना इकराम करा, ये जमात हमने कहा ये जमात जो आई ना कल तो हमने मैं ही पहले था सबसे पहले शाहिद साहब थे और आरिफ भाई थे। व्हाट्सएप में तीनों का नंबर चल रहा है, इमरान भाई दो था आपके पास जो बात पहुंची है ना वो गलत बात। व्हाट्सएप में खबर पहुंच रही है वाली नहीं, व्हाट्सएप की बात छोड़ो, मैं जो कहता हूँ ना वो जस्मदीद गवाह हूँ, वहाँ का अल्लाह को साक्षी रख कर बोलता हूँ। मैं और इमरान भाई मेरा जो ऑटो कंसल का साथी है ना हम दोनों साथ पहले थे मस्जिद में, जब आए ने तो जब उसको रखा वो जब जमात आई तो उसको बोला कि भाई आपके पास पर्चा था कि परिरा बच्चा कुछ नहीं हम मशवरे से आए, तो हमने कहा कि भाई तो आप जहाँ आपका ठैया है वहाँ चले जाओ। तो बोला कि ये मस्जिद किसी के बाप की नहीं, अब देखते हैं कौन मस्जिद में आने से रोकता है, ऐसा बोला। अच्छा भावनगर का सुल्तान और वो जो यासिर है ना पानोली का, वो यासिर भी ये बोला कि मस्जिद किसके बाप की है, मस्जिद में आने से कौन रोकता है? तो मैंने फिर कहा कि चलो तुम कहते हो किसके बाप की है तो मेरे बाप की है, मैं रोकता हूँ। भाग के दिखा पूछ लेना वो सुल्तान को भी और यासिर को भी। अब उनके नंबर दो, मुझे तो पूछता हूँ उनसे। हाँ तो तुम जो मेरा नंबर दे सकते, आपका नंबर तो व्हाट्सएप के ऊपर किसी ने चलाया मैसेज लिख के। व्हाट्सएप पर मैंने आज तक किसी को कुछ डाला नहीं। अरे आपने नहीं डाला लेकिन किसी ने खबर निकाल के पूरे नंबर डाले तीन के, भैया तीन लोगों ने ज्यादा वो करा और इन्होंने तीनों ने निकाला उनको जमात को। जिसको जो है मशवरे से चलना है वही तो आगे बढ़ेगा ना भाई। तो मैं वही तो कह रहा हूँ कि इब्राहिम देवला साहब के मशवरे से अपन आगे बढ़ नहीं रहे, अपन अपनी मर्जी से आगे बढ़ रहे हैं। आगे बढ़ेगा और रूप पर आने वाला रूप पर आगे बढ़ेगा। अपन तो इब्राहिम देवला साहब के मशवरे के ताबे हैं, अपनी ये बोलेंगे सब साथ साथ की नहीं मान रहे थे सब। नहीं तो अपन ये बोलेंगे क्या कि भाई वो साथ साथ की नहीं मान रहे इसलिए हम इब्राहिम देवला साहब की नहीं मानेंगे। वो जो आपने जो एक वो अभी व्हाट्सएप पे बात चल रही थी कि गुजरात की किसी जमात को निकाला मस्जिद से, तो क्या मौलाना साथ साथ के मशवरे के ताबे थे? अब मुझे नहीं मालूम कौन सी गुजरात की जमात को कहां से निकाला। आप एक करते हो, आप एमपी से गुजरात की फिक्र करते हो, व्हाट्सएप पे मैसेज आया था ये ना आपको। वो तो उसकी भी फिक्र करता हूँ मैं, सबकी फिक्र करूंगा मैं तो। मैं काम हमारा है, काम की फिक्र जवान बेटी से ज्यादा करना। तुम उसको भी पूछो कि तुमने। अरे अभी तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप बोल रहे हो उसको पूछो। अभी इब्राहिम देवला साहब के मशवरे की बात आप मान नहीं रहे हो, मैं तो ये पूछ रहा हूँ। आप तो ये कहोगे कि ये जो उलमाए किराम बांग्लादेश ने उन्होंने इब्राहिम साहब के मशवरे से किया होगा ना साथ साहब को। इब्राहिम देवला साहब के मशवरे से वो ताबे थोड़ी है, वो अपनी मर्जी के मालिक है उलमा तो। उलमा थोड़े मर्जी के ताबे हैं, बांग्लादेश चले अपनी मर्जी के मालिक है। मशवरे से किसी न किसी हक मशवरे से जुड़े हुए हैं। मुझे नहीं पता वो किसके मशवरे से जुड़े। मैं बात गुजरात की कर रहा हूँ, आप कभी बांग्लादेश की बात कर रहा हूँ कभी कहाँ की। जो आप तहकीक कर रहे हो तो सबकी करो। अभी एक एक करके करूंगा या एक ही आपसे सारी तहकीक कर लूँ मैं? तो ये तो सब दो दो महीने 15-15-20-20 दिन पहले की बात है, पहले उसकी तहकीक करो। सब तहकीक कर ली मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी भी तहकीक करी मैंने। और आपको पहले वो बताऊँ मेरे साथ मैंने उसकी क्या तहकीक करी है, फिर आप अपनी बताओगे। आप तो ये कहना चाह रहे हो कि सब वो साथ साथ की नहीं मान रहे इसलिए हम इब्राहिम देवला साहब की नहीं मानेंगे। ये यही कहना है ना आपका मतलब? नहीं ऐसा नहीं है। फिर क्या क्या मतलब है? तो ये जो नौयत के हिसाब से वो यू कहे कि कौन किसके बाप की मस्जिद है कौन रोकता है भाई, तो ये नौयत आपके बदतमीजी भी करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में आके आदमी ने पेशाब कर दिया, ये जो मैंने ये सब तो नहीं करा। आपने बोला भाई इसको पेशाब करने दो पानी डालो। जमाना जो है ना वो जमाना अलग था, ये जमाना अच्छा। तो ये वो जमाना अलग था, तो अपने को उस जमाने के देख के काम करना है या इस जमाने के हिसाब से काम करना है?
आप लोगों ने नबूवत के हिसाब से काम करना है या अपनी मर्जी के हिसाब से काम करना है? ऐसा होता है कि समझ नावा के लोगों को समझाना पड़ता है, ईमान का पहला हिस्सा है। तो आपने पूरा पर्चा, चलो वो जमात की नियत, चलो मैंने मान ली कि उस जमात की नियत थी। अब ये पर्चा चिपकाने का मतलब है कि हर जमात की नियत ऐसी है? ये जमात, हर जमात जो आएगी ना हमारे गांव में, अगर आना है काम करना है तो हमारे जिले का ताबे होकर जिले का जो मशवरा होता है। वही तो मैं बोल रहा हूँ कि इब्राहिम देवला साहब से मशवरा करा गया आपने, हमारे जिले में आएगी नहीं जमात? हमने इब्राहिम साहब देवला से मशवरा, चलो क्या इस्माइल गोदरा साहब से मशवरा करा आपने, उस्मान काकोसी साहब से मशवरा करा, किससे करा? जो लोग मारते है वो भी साहब साहब का मशवरा नहीं लेते, तो आप भी नहीं लेंगे? मतलब ये कहना चाह रहे हो कि ना इब्राहिम देवला साहब का मशवरा लोगे, ना उस्मान काकोसी साहब का लोगे, ना इस्माइल गोदरा साहब का लोगे, किसी का भी नहीं लोगे मशवरा? जैसा आप समझो, जैसा आप समझो। ऐसा तो आप बोल रहे हो कि वो साथ साहब का नहीं ले रहे इसलिए इनका नहीं ले रहे, मतलब भावनगर अपने आप में अलग बन गया। ये बात चलती है तो इसके नहीं लेते तो फिर क्या होगा? फिर तो आप उनका नहीं लोगे, जैसे वो करेंगे वैसा आप करो। कर बैठे और मरकज से पूरी दुनिया में एक नए से काम चलाना चाहते हैं, फिर भी ये करते हैं सब। तब चलेगा कहाँ से एक नए से काम? आप गुजरात वाले जब इब्राहिम देवला साहब की नियत नहीं चल रहा है, नियत अलग है। 80% लोग महाराष्ट्र वाले बोलेंगे हमारी नियत अलग है, मध्य प्रदेश वाले बोलेंगे हमारी नियत अलग है, तो हर आदमी अपने अपने चलाएगा। हमारी जमात भेजो क्या आपकी? भेजो, बिल्कुल भेजो, इंदौर में भेजो। आप नंबर लिखो मेरा। हाँ नंबर तो तुम्हारा आ गया है, बस तो इंदौर में जमात भेजो आप, बिल्कुल एमपी में भी भेजो। अरे एमपी में नहीं, इंदौर में भेजो, मेरी मस्जिद में के अंदर भेजो, मशवरे से भेजो, मांगरोल की भेजो, वेरावल की भेजो, आपकी बोटाट की भेजो। वो तो आएगी एक दिन, जरूर आएगी। अरे बिल्कुल आएगी, इंशाल्लाह आएगी, और हम देखो कैसा इकराम करते। हाँ वो तो ये पहले जो करना था कर लिया, आपसे इकराम ही कर। अरे आप तो हाँ नंबर लिखो, मेरा नंबर लिखो, बताइए क्या है? अब तो आपको मजबूरन करना पड़ेगा इकराम। अरे हम तो मोहब्बत के साथ में करेंगे, मजबूरी में क्यों करेंगे? करोगे सब हमारे भाई का, सबका इकराम करोगे आप? बिल्कुल करेंगे, हम क्यों नहीं करेंगे? छोटा सा छोटे से जो पांच पारा का आदमी होगा ना, इसका भी इकराम करना पड़ेगा आप? बिल्कुल करेंगे। अरे जो बिल्कुल भी नहीं पढ़ा होगा, मजबूर होगा, मजबूर होगा ना, जो जूते सीने वाला उसका भी इकराम करेंगे। मस्तुरात की जमात में हाफिज यासिर है ने, वो तो ये बोलता है कि वो देवबंद वाले सब मुनाफी थे। अब वो क्या बोलता, मुझे क्या मालूम, वो तुम्हारे से पर्सनल बोलता है, पर्सनल तुम सुनते हो, बोलते हो गए ने। अब मुझे क्या मालूम हुआ, ये तो आप सुना रहे हो मुझे, नहीं व्हाट्सएप पे थोड़ी बोल रहे हो। सुनो सुनो, अभी अब तो आपको सबका इकराम करना पड़ेगा भाई। अरे तो हम, मैं तो बोल रहा हूँ ना, मेरा नंबर लिखो, हमारे करना पड़ेगा। मजबूरन होकर करना पड़ेगा, ना हम तो मोहब्बत से करेंगे काम, दिल से करेंगे। आपके पास कोई रास्ता ही नहीं बचा अब, हम तो दिल से काम करेंगे। दिल से, अरे हमारा तो रास्ता ही यही है, इसका रास्ता बचा नहीं है हमारा। करोगे ये रास्ता ही है, दावत का काम ही यही है कि भाई दुश्मन का भी इकराम करो, दोस्तों का भी इकराम करो। हमारे हमारे ये अशरफ कंबाती करके बोटाद का यमुना नगर गया था मशहूर में, वो वापसी में मरकज गया निजामुद्दीन में, तो वहाँ जो चौकीदार थे ना ऊपर दूसरी मंजिल पर, जो बाहर दरवाजा पर बैठ गए, उसने पूछा कहाँ से आए हो, तो बता के मैं गुजरात से आए हो, तो कहाँ गए थे, कि बताया कि यमुनानगर जाओ निकलो, तुम्हारा कोई यहाँ रास्ता नहीं है। तुम्हारा चौकीदार तो क्या मालूम कौन चौकीदार था, क्या चौकीदार था, काका चौकीदार था? तो वो जो ये जो बोलते है मरकज में, वो तो बताए के साथ साहब के घर में है, वो भी ताबे नहीं है। क्या मालूम बोले भी कि नहीं बोले, आपने किस्सा कहानी बना दिया। उसका मैं आपको प्रूफ करा देता हूँ, जिस भाई के साथ ये बनाया उसका नंबर दे दो, उससे बात कर लो। अरे मुझे तो सबके नंबर दे दो, मैं इब्राहिम देवला साहब से सबसे पहले बात करूंगा इंशाल्लाह। भैया बोटाड वाले किसके मशवरे से काम कर रहे हैं? आप ही बगैर मशवरे के फोन कर रहे हैं, आप पहले पूछो। इब्राहिम देवला साहब को आपका नंबर भी दूंगा कि भैया यासीन भाई है, यासीन को फोन कर, ये बोल रहे हैं साथ साहब की नहीं मान रहा, इसलिए मैं इब्राहिम देवला साहब की नहीं मान रहा इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह, है ना? अस्सलाम वालेकुम। नहीं आप जैसे चाहो चढ़ा दो, कोई बात नहीं, मुझे उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं तो कोई तावाओं पे नहीं चला रहा हूँ, और मेरा नंबर लिखो आप, मध्य प्रदेश में जमात भेजो आप, जो चाहे बताओ आप, हमारा कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है ठीक है, लेकिन आपको तो मजबूर होना पड़ेगा इकराम करने के लिए। हम तो इकराम मजबूर नहीं, हम तो दिल से इकराम करेंगे, रुकू में रहकर। अरे सजदे में जाके इकराम कर लेंगे आप, रुकू की क्या बात कर रहा। सबका करना पड़ेगा, बिल्कुल करेंगे, हम तो जूते देने वाले का भी इकराम करेंगे। मरकज में भी घुसने नहीं देते थे, अब जो है छोटे छोटे लोगों का इकराम करते हैं। सबका इकराम करना, हमारा तो काम ही इकराम करने का है।
हाँ वो सब जो जो बड़ों का भी बहुत इकराम किया है, सबका इकराम करना है भैया, हमें तो इकराम देवला साहब का भी इकराम करना है और सबका भी इकराम करना है। हाँ सब इकराम करे, इसलिए तो बेचारे छोड़ कर चले आए ना, ज्यादा इकराम हो गया आपका, मजबूर होकर रोते हुए आए ने। चलो मैं फोन पे बात करता हूँ इब्राहिम देवला साहब से कि भैया गुजरात भी छोड़ के जाना पड़ेगा, पहले गुजरात वाले मनमानी मशवरा कर रहे हैं, जैसे चाहो आपको जैसे दिल में आप चढ़ाओ दो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरी बात सुनो। हाँ मैं तो चलिए मैं तो इब्राहिम देवला साहब से बात करूँगा, टाइम बहुत वेस्ट कर रहे हो आप। इब्राहिम साहब रोते रोते और अहमद लाड साहब।